तो हेलो फ्रेंड्स, ये विंटर के सीज़न में ठंड में जो आप लोगों का सर्दी खांसी होता है, तो ये खांसी में जो आप लोगों को रात भर जो तकलीफ होता है, खांसते खांसते आप लोगों का पेट दर्द हो जाता है, गले में दर्द हो जाता है, तो ये खांसी में आप लोगों का कॉफ सिरप के साथ अगर ये मोंटेलुकास्ट और लेवोसिट्रिजिन वाला टेबलेट आप रात एक एक टेबलेट ले लेंगे तो आप लोगों का खांसी बहुत आराम हो जाएगा। वो जो एलर्जी का खांसी होता है, वो एलर्जिक कॉफ आप लोगों का तुरंत ठीक हो जाएगा ये टेबलेट से।